Revision worksheet of chapter areas related to circles. The question number one is, if circumferences of two circles are equal, then what is the ratio between their areas? Okay. The circumferences of two circles are equal means C1 equal to C2. It means 2 pi R1 equal to 2 pi R2. Therefore, R1 equal to R2. And the ratio of their areas A1 upon A2 equal to pi r1 square upon pi r2 square. If radius are same, therefore the ratio is 1:1. Ratio of their areas equal to 1:1. Question number 2. The question number 2 is, the circumference of a circle exceeds the diameter by 16.8 cm. Find the radius of the circle. Circumference is greater than the diameter by 16.8 cm. The circumference of a circle is exceeds the diameter by 16.8 cm. Now the circumference is 2 pi r equal to diameter is 2 r plus 16.8. Take 2 pi r minus 2 r. 2 r common, pi minus 1. Put the value of pi, 22 by 7 minus 1. Okay. So 2R, 22 minus 7 is 15 by 7. And radius equal to 16.8 into 7 divided by 2 into 15, 30. Now it is equal to the 3.92. centimeter. Okay. Question number 3. Two concentric circles with center O have radii 21 cm and 42 cm. If angle AOB equal to 60 degree, then find the area of shaded region. Pi equal to 22 by 7. This is the figure. Area of shaded region, this region is shaded. Okay. देखिए figure बना के देखते हैं. पहले ये बड़ा circle है. बड़े सर्कल में ये सेक्टर है, ठीक है? तो हम लोग पहले क्या करेंगे, ये एंगल 60 डिग्री, ओके? तो ये 60 डिग्री और इसका रेडियस है 42. तो ये सेक्टर एंगल कितना हो जाएगा, 300. अगर ये 60 है तो ये एंगल 300. और 300 से इस पूरे सेक्टर का, मेजर सेक्टर का एरिया निकालेंगे और फिर इसमें से बड़े वाले का, छोटे वाले का 21 वाला माइनस करेंगे, ठीक है? Area of shaded region equal to area of bigger sector minus area of smaller sector. सेक्टर एंगल 300 लगाएंगे तो एरिया हो जाएगा 300 बाई 360 इंटू पाई आर स्क्वायर मीन्स 42 इंटू 42 माइनस 300 बाई 360 पाई इज 22 बाई 7 आर इज 21 इंटू 21 ओके दिस कुड बी कैंसिल 5 बाई 6 ओके Now 3, 11, 55 by 21. यहाँ भी वही आएगा 5, 11, 3. तो 55 by 21 कॉमन, इट इज 42 स्क्वायर माइनस 21 स्क्वायर, यानी 42 प्लस 21 एंड 42 प्लस माइनस 21. ओके नाउ 55 into 63 into 21 by 21. 21, 21 cancel and multiplied by 55 into 63. 3465 square centimeter. Okay. Next question number 4. Find the area of shaded region.
देखिए इट इज ए स्क्वायर ऑफ साइड 14 सेंटीमीटर 3 एंड 3, मेक ए स्क्वायर इन साइड ऑफ दिस, दिस इज ऑल्सो ए स्क्वायर. इफ 3 3 6, 3 3 6, 14 माइनस 6 इज 8. 8 को हम लोग कैसे डिवाइड करेंगे, इसको हम लोग 4, देखिए ये इक्वल होना चाहिए, ये क्या हो जाएगा 4 2 2, यानी अंदर वाले स्क्वायर की साइड कितनी होगी 4 4, और सेमी सर्कल का जो डायमीटर है वो हो गया 4 और रेडियस हो गई 2. तो एरिया ऑफ शेडेड रीजन क्या होगा, एरिया ऑफ स्क्वायर माइनस एरिया ऑफ स्मॉलर स्क्वायर माइनस एरिया ऑफ 4 सेमी सर्कल्स. ओके, इट इज गिवन दैट साइड ऑफ स्क्वायर 14 सेंटीमीटर, ओके, और साइड ऑफ स्मॉलर स्क्वायर 4 सेंटीमीटर, ओके, एंड रेडियस ऑफ सेमी सर्कल इक्वल टू 2 सेंटीमीटर. ओके, तो नाउ एरिया ऑफ शेडेड रीजन, इक्वल टू एरिया ऑफ स्क्वायर माइनस एरिया ऑफ स्मॉलर स्क्वायर प्लस एरिया ऑफ 4 सेमी सर्कल्स, एरिया ऑफ 4 सेमी सर्कल्स. ओके, एरिया ऑफ स्क्वायर 14 इंटू 14 माइनस स्मॉलर स्क्वायर इज 4 इंटू 4 प्लस 4 सेमी सर्कल 4 बाई 2 पाई आर स्क्वायर्स, दिस इज द एरिया ऑफ 4 सेमी सर्कल्स, 4 इंटू 1 बाई 2 पाई आर स्क्वायर, 2 कैंसिल. नाउ 196 माइनस 16 प्लस 4 2 8, 8 2 16, 176 by 7. ओके, नाउ 196 माइनस 16 इंटू 7, 112 प्लस 176 by 7. 196 माइनस 8 8 288 by 7. नाउ मल्टीप्लाई बाई 7, 1372 माइनस 288 by 7, 12 minus 8 4, 16 minus 8 8, 2 minus 2 0, 1084 by 7. It is equal to the 154.85 centimeter square. Okay. Next question number 5. The question number 5 is ABCD is a trapezium with AB parallel to CD. AB equal to 18 centimeter and CD is 32 centimeter. Okay. And the distance between AB and CD is 14 centimeter. This distance is 14 centimeter. Arcs of equal radii 7 centimeter. Cut with centers AB and CD. Find the area of shaded region. Okay. In this figure, there are 4 sectors. Let the angle A equal to theta 1. Theta 1, angle B equal to theta 2, angle C theta 3 and angle 4 theta 4. Okay. Now the area of shaded region equal to area of trapezium minus area of 4 sectors. Radius equal to 7 centimeter and the sides of trapezium is 18 centimeter and CD equal to 32. Okay, and the distance between them equal to 14 centimeter. These are the questions.
measurement of all the sides. Now find the area of shaded region. Area of shaded region, which is equal to the area of trapezium minus area of four sectors. Okay, the area of trapezium equal to the 1/2 sum of parallel sides into distance between them. Area of four sectors, the sector one area is theta 1 by 360 pi r square. Okay, second theta 2 by 360 pi r square. Third one is theta 3 by 360 into pi r square plus theta 4 by 360 pi r square. Okay, now put the values 1/2 18 plus 32 into 14 minus, take common pi r square. Okay, and now sum of all angles theta 1 plus theta 2 plus theta 3 plus theta 4. Okay, the in trapezium we know that theta 1 plus theta 2 theta 4 equal to 180 degree, co-interior angles of parallel line, and theta 2 plus theta 4 equal to 180 degree. ओके, इसमें चारों का सम क्या हो जाएगा 360 by 360, या 360 भी कॉमन लेना है हमको, by 360. ओके, नाउ कैलकुलेट, 7 कैंसिल, 50 divided by 2 is 25 into 14 माइनस 2 into 7 14 154, एंड दिस वन इज इक्वल टू द 360 divided by 360, कैंसिल हो गया, ये हो जाएगा 14 into 5 70 350 minus 154, इट इज इक्वल टू द 196 centimeter square. ओके, चारों एंगल चारों सेक्टर के जोड़ के चारों का सम 360. एबीसी इज ए ट्रायंगल राइट एंगल एट ए, हियर इज द राइट एंगल. ओके, सेमी सर्कल्स आर ड्रॉन ऑन ए बी एंड ए सी एज डायमीटर, फाइंड द एरिया ऑफ शेडेड रीजन. तो दीज आर द टू सेमी सर्कल्स, दिस इज द डायमीटर ऑफ दिस, द रेडियस इक्वल टू 4 centimeter. And 6 centimeter diameter is radius 3 centimeter. And find the area of these two semicircles. In question number 6, diameter 1 equal to 8 centimeter. It means radius 1, 4 centimeter. And diameter 2 equal to 6 centimeter. Radius, second radius is 3 centimeter. Now area of shaded region. Equal to 1/2 pi r1 square plus 1/2 pi r2 square. Okay, now 1/2 pi common, and r1 square 4 square plus 3 square, 1/2 2 से cancel, 11/7 3 16 plus 9, it is equal to 25. ओके, 275 by 7 centimeter square. ओके, और इसको मिक्स नंबर में चेंज करेंगे तो 7 से डिवाइड करेंगे, 7 3 21 7 9 जो, ओके, होल 2/7. नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाट इज द एरिया ऑफ स्क्वायर दैट कैन बी इंस्क्राइब्ड इन ए सर्कल ऑफ रेडियस 12 सेंटीमीटर. ओके,
द एरिया ऑफ स्क्वायर इंस्क्राइब्ड इन ए सर्कल, इट मीन्स सर्कल के अंदर में आपका स्क्वायर है, ये मैं रफ फिगर बना रही हूँ। रेडियस 12, रेडियस 12 मीन्स दिस वन इज 12, तो डायगोनल ऑफ ए द स्क्वायर इज 24, तो लिखेंगे रेडियस इक्वल टू 12 सेंटीमीटर, देन डायगोनल इक्वल टू 2 इंटू 12, 24 सेंटीमीटर डायगोनल और द डायमीटर। लेट द साइड ऑफ स्क्वायर इक्वल टू एक्स, दिस वन इज एक्स। बाई यूजिंग पाइथागोरस थ्योरम एक्स स्क्वायर प्लस एक्स स्क्वायर इक्वल टू 24 स्क्वायर। ए बी सी डी, राइट हियर ए बी सी डी इज ए स्क्वायर इंस्क्राइब्ड इन ए सर्कल विथ सेंटर ओ। ओके, तो नाउ ए बी स्क्वायर प्लस बी सी स्क्वायर इक्वल टू ए सी स्क्वायर। टू एक्स स्क्वायर इक्वल टू 576, एक्स स्क्वायर इक्वल टू 576 डिवाइडेड बाई 2, 288 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो एक्स स्क्वायर इज द एरिया ऑफ स्क्वायर। एरिया ऑफ स्क्वायर क्या होता है, साइड इन टू साइड यानी एक्स स्क्वायर, विच वन इज इक्वल टू द 288 सेंटीमीटर स्क्वायर। क्वेश्चन नंबर 8, इन फिगर द बाउंड्री ऑफ शेडेड रीजन कंसिस्ट ऑफ 4 सेमी सर्कुलर आर्क। ओके, टू स्मॉलेस्ट बींग इक्वल, दीज टू आर इक्वल, इफ द डायमीटर ऑफ द लार्जेस्ट इज 14, यानी होल डायमीटर इज 14, ओके, एंड दैट ऑफ द स्मॉलेस्ट इज 3.5 सेंटीमीटर। कैलकुलेट द एरिया ऑफ शेडेड रीजन, यानी डायमीटर ऑफ स्मॉलेस्ट 3.5 एंड टोटल इज 14, इट मीन्स डायमीटर ऑफ मिडिल वन इज 7 सेंटीमीटर। ओके, सपोज दिस वन इज डायमीटर 1, डायमीटर 2, डायमीटर 3 एंड होल डायमीटर इज डी। ओके, नाउ एरिया ऑफ शेडेड रीजन मीन्स एरिया ऑफ सेमी सर्कल दिस वन प्लस 1, एरिया ऑफ सेमी सर्कल ऑफ दिस वन 2, माइनस एरिया ऑफ 3 एंड 4। ओके, लेट द होल डायमीटर इज 14 सेंटीमीटर। ओके, एंड द स्मॉलर दीज टू डी वन एंड डी टू 3.5 सेंटीमीटर एंड द डी थ्री मिडिल वन इज 7 सेंटीमीटर। ओके, तो नाउ रेडियस 7 सेंटीमीटर आर, आर वन एंड आर टू 3.5 बाई 2 एंड आर थ्री इक्वल टू 7 बाई 2। ओके, अब हमको निकालना है एरिया ऑफ शेडेड रीजन। इक्वल टू एरिया ऑफ बिगेस्ट सेमी सर्कल प्लस एरिया ऑफ मिडिल सेमी सर्कल माइनस एरिया ऑफ टू स्मॉलेस्ट सेमी सर्कल्स। ओके, द एरिया ऑफ सेमी सर्कल्स इज द 1 बाई 2 पाई आर स्क्वायर प्लस 1 बाई 2 पाई आर 3 स्क्वायर माइनस 2 सेमी सर्कल्स में 2 इंटू 1 बाई 2 पाई आर 1 स्क्वायर और द आर 2 स्क्वायर। टू कैंसिल, नाउ पुट द वैल्यूज 1 बाई 2 पाई कॉमन। ओके, 1 बाई 2 पाई अदरवाइज 1 बाई 2 सिंपल वैल्यू पुट करते हैं, 7 स्क्वायर 7 इंटू 7 1 बाई 2 पाई आर 3, आर 3 मीन्स 7 बाई 2 इंटू 7 बाई 2 माइनस पाई आर 1 स्क्वायर इज 3.5 बाई 2 इंटू 3.5 बाई 2। ओके, सॉल्व करें, 7 से 7 कैंसिल, 2 से 11, इट इज इक्वल टू द 77।
प्लस 7 कैंसिल, 2 से 11, 77/4 माइनस 7 से कटेगा 0.5 टाइम्स, इस 2 से कटेगा 11, और अगर चाहें तो पॉइंट हटा के यहाँ पर डेसिमल 4 टाइम्स, ओके, तो इट इज इक्वल टू द 38.5/4, ओके, तो 77 माइनस 38.5 जस्ट हाफ है, तो ये भी क्या बचेगा, 77 प्लस 38.5/4, नाउ मल्टीप्लाइड बाई 4, 308 प्लस 38.5/4, इट इज इक्वल टू द 0.5, 8 8 16, 1 कैरी 4, 346/4, 86.625 सेंटीमीटर, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 9, व्हाट इज द डिस्टेंस ट्रेवल्ड बाय ए सर्कुलर व्हील ऑफ डायमीटर डी सेंटीमीटर इन वन रिवोल्यूशन। क्लियरली वन रिवोल्यूशन में हर सर्कल अपनी सर्कमफेरेंस के बराबर ड्राइव चलता है, तो सर्कमफेरेंस इक्वल टू पाई इंटू डी, द डिस्टेंस ट्रेवल्ड इन वन रिवोल्यूशन इज पाई डी। एंड द लास्ट क्वेश्चन, इफ द एरिया ऑफ ए सेक्टर ऑफ सर्किल इज 5/18 ऑफ द एरिया ऑफ सर्किल, देन फाइंड द सेंट्रल एंगल ऑफ द सेक्टर। द एरिया ऑफ सेक्टर इज थीटा बाई 360 इंटू पाई आर स्क्वायर इक्वल टू द 5/18 ऑफ द एरिया ऑफ सर्किल, ओके, पाई आर स्क्वायर कैंसिल, थीटा इक्वल टू 5/18 इंटू 360 डिग्री, इसको कैंसिल करेंगे 20 टाइम्स, 20 इंटू 5 100 डिग्री, दिस इज द सेंट्रल एंगल, ओके।